तो स्टोरी कुछ ऐसा है कि मैं जब पिछले 15 से 20 वीडियो शूट कर चुका था तो उसमें मैं कोई भी एक्सटर्नल माइक नहीं यूज़ किया। जो मेरा इस DSLR कैमरा में इनबिल्ट माइक है वही यूज़ किया था। और ये मेरा फ़ोन का जो ईयरफोन है, जब वॉइस ओवर दिया तो इस ईयरफोन से ही दिया। लेकिन बाद में जाके रियलाइज़ हुआ कि वीडियो क्वालिटी के साथ साथ ऑडियो क्वालिटी भी इम्प्रूव करना चाहिए, क्योंकि ऑडियो एक मेन पार्ट होता है वीडियो का। तो जब मैंने इस पे फोकस किया तो मैंने एक एक्सटर्नल माइक खरीदने का सोचा, विच इज़ कॉल्ड शॉटगन माइक, जो DSLR के ऊपर में लगा हुआ रहता है और इसको DSLR माइक भी कहता है। और जो माइक मैंने खरीदा उसका ये अनबॉक्सिंग करूंगा अभी। DSLR में जो इनबिल्ट माइक है इसका आउटपुट किस तरह का आ रहा है और इस एक्सटर्नल शॉटगन माइक को लगाऊंगा तो इसका आउटपुट कैसा आएगा, तो सब कुछ दिखाऊंगा। तो इस वीडियो को एंड तक देखो। So this is Boya Universal Cardioid Microphone BY-MM1 and this is compatible with phone, tab, computer, camera etc. So यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स है लाइक कॉम्पैक्ट ऑन कैमरा माइक्रोफोन, compatible with smartphone, DSLR cameras, PCs and etc. Rugged metal construction, no battery required. सो यहाँ पे बहुत सारे स्पेसिफिकेशंस भी है जो तुम लोग पॉज करके भी देख सकते हो। पोलर पैटर्न कार्डियोइड, फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स, सेंसिटिविटी, सिग्नल टू नॉइस रेशियो। सो दिस इज़ मैनुअल। यहाँ पे माइक्रोफोन के बारे में सब कुछ लिखा हुआ है लाइक स्पेसिफिकेशन, फीचर्स। डायग्राम दिया हुआ है जो कि 3.5 mm TRS कनेक्टर, वो इस वायर का डायग्राम है। ये है DSLR और माइक को यही केबल कनेक्ट करता है। इसका नाम है 3.5 mm TRS कनेक्टर और ये वाला जो केबल का नाम है 3.5 TRRS कनेक्टर और ये कंप्यूटर, मोबाइल फ़ोन सब में कनेक्ट होता है। ये है माइक का एक्चुअल माइक। तो इसके ऊपर नेट टाइप का कुछ है विच इज़ मेड ऑफ एल्युमिनियम और ये मेटल बॉडी है और वेट भी काफ़ी हल्का है। ये जो पॉइंट है यहाँ से केबल कनेक्ट होता है, यहाँ पे एक पॉइंट कनेक्ट होता है और दूसरा पॉइंट DSLR और फ़ोन में या कंप्यूटर में कनेक्ट होता है। तो DSLR से होल्ड करने के लिए ये वाला होल्डर है। नीचे इस तरह का कुछ पॉइंट है जो कि ट्राइपॉड के साथ सेटिंग होने के लिए बनाया हुआ है और ये वाला जो स्क्वायर है वो DSLR के ऊपर जो पॉइंट है उसमें फिट होता है। और ये जो होल्डर है इसको ऐसे होल्ड करते हैं, ये वाला इसको पुश करके घुसाना है। तो ये कुछ ऐसा दिखने में है। ये जो डेड कैट है ये नॉइस रिएक्शन के लिए काम आता है लाइक एयर नॉइस। और ये जो माइक है और ये जो यहाँ पे जो पॉइंट है ऐसे फिट हो जाता है और ऐसे हो गया है। ये है टोटल सेटिंग्स और एक बैग दिया हुआ है। यहाँ पे बोया का ब्रांडिंग है और ये क्वालिटी लेदर का नहीं कुछ और फैब्रिक का है, लेकिन काफ़ी अच्छा है बोया का, जिसमें तुम ये माइक रख सकते हो। तो
तो फिलहाल मैंने इस शॉटगन माइक को DSLR से फिट कर दिया और ये जो आवाज़ आ रहा है, ये जो वॉइस का क्वालिटी आ रहा है, ये बोया का जो शॉटगन माइक है उसकी आवाज़ है। और इसको मैंने इधर जो एस्प्लेनेड में मेट्रो गली है मैं उधर से खरीदा। इसका जो कॉस्ट है 2300 रुपीज़। तो अगर तुम बजट के हिसाब से देखो तो ये काफ़ी कम दाम में अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करता है। मेरे हिसाब से बोया जो ये शॉटगन माइक है बहुत ही अच्छा है, तुम लोग यूज़ कर सकते हो। मैं इसको हाईली रिकमेंड करूँगा तुम लोगों को। सो बाय बाय, मिलते हैं अगले व्लॉग में।